इमेजिन तुम कभी एक इम्पॉर्टेंट जगह नहीं तो कौन सी क्लास में बैठे हो और तभी तुम ये कर दो। बहुत गंदा लगेगा ना। तो मैं आपको आज बताऊंगा कि आप उसको कैसे अवॉइड कर सकते हो। उससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो, क्योंकि मैं ऐसी हेल्पफुल कंटेंट बनाता रहता हूँ। सबसे पहले आप जैसी उबासी लेने वाले हो तभी आपको एक डीप ब्रेथ लेनी है, लाइक जिससे आपकी उबासी आने के चांसेस बिल्कुल कम हो जाएंगे। और अगर आप एक इंपॉर्टेंट जगह पर जा रहे हो और आपको वो बहुत ज़्यादा अवॉइड करना है, तो आप जाने से पहले कुछ ठंडी चीज़ें खा लो। जस्ट लाइक एक फ्रिज में रखा हुआ वाटरमेलन या आइसक्रीम या और कुछ।